अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको बलगम वाली खांसी हो रही है, एक तो होती है सूखी खांसी और एक होती है बलगम वाली खांसी। बलगम वाली खांसी के लिए आप दारचीनी और अदरक वाला कहवा बना के पिएं। और एक टुकड़ा आपने गरम कर लिया 2 गिलास पानी में, जबकि 1 गिलास बच जाए, ठीक है, अदरक का भी और दारचीनी का भी। तो उससे बलगम में भी बहुत कमी वाक़ई होती है। आपका जो इम्यून सिस्टम होता है वो भी बहुत ज़्यादा मजबूत होता है। और जो भी आपको इस वक्त ठंड महसूस हो रही होगी, जो भी ये सर्दियों का टाइम सारा चल रहा है, तो इस सारे मौसम के लिए ये दारचीनी की और अदरक वाली चाय जो है वो आपको बहुत फ़ायदा देगी। शुक्रिया।